हाँ, तो दोस्तों ये देखें कि ये बिल्कुल इस टाइम पे पक के निकल आया है। इसको हमने स्टीम होने के बाद फ्राई किया है। फ्राई होने के बाद ये इतना टेंडर और जूसी हो चुका है कि आपकी सोच है। तो इसको भी हम इंशाल्लाह राइस के ऊपर जब डाल के खाएंगे तो इंशाल्लाह बेहद मज़ा आएगा। ये ऊपर से क्रिस्पी हो चुका है स्किन इसकी, और अंदर से जो ये रुई की तरह बिल्कुल नरम हो चुका है। इसके अंदर हमने उसका पोटा और इसका कलेजी भी अंदर ही डाल दिया था सफाई होने के बाद। तो इंशाल्लाह खाने के बाद आपको बताते हैं कैसा है।